ये अलार्म बजेगा तो घर के साथ साथ आपके पड़ोसी को भी पता लग जाएगा, भाई आज इनके घर में किसी ने घुसने की कोशिश करी है। तो आपके जो घर की, फार्म हाउस की, विला की जो सिक्योरिटी है भाई, वो तो डबल ट्रिपल बढ़ जाएगी। और आपके पास क्या है, यानी कि अब अगर इस ताले को कोई भी हाथ लगाएगा तो ये ताला अपने आप अलार्म का वॉइस है वो है 110 डेसिबल, यानी कि 400 मीटर से भी ज्यादा तक की रेंज में आपको सुनाई देगी। यानी कि अब सुरक्षा होगी, इनको कोई भी हाथ नहीं लगा सकता। आपके कीमती सामान की सुरक्षा अब पहले से कहीं ज्यादा है, क्योंकि आपके पास छोटा सा इन्वेस्टमेंट है जो आप करेंगे और अपने सिक्योरिटी सिस्टम को आप कर लेंगे और भी ज्यादा हाईटेक। और उसी के साथ मैं आपको कुछ दिखाना भी चाहूंगा कि ऑटोमेटिकली इसका जो अलार्म है वो रीसेट हो जाता है, आपको वापस से रीसेट करने की जरूरत नहीं है। अब आपके पास भी चांस है और कोई इसे तोड़ने की कोशिश करे तो क्या होगा ये हम आपको जरूर बताएंगे। Are you sure, Samrit, like I should break this? याद होगा वो जो लास्ट नाइट आपने प्रेजेंटेशन बनाई थी अपने बॉस को इम्प्रेस करने के लिए, आपको कहीं ना कहीं डर लग रहा होगा वो जो प्रिंट आउट निकाल के मैं ऑफिस के ड्रॉर में छोड़ के आया हूँ, कहीं वो जो मेरे नेक्स्ट टेबल पे कलीग बैठता है उसे निकाल के कॉपी ना कर ले। अब आपके पास है पैडलॉक मोशन सेंसर, कुछ नहीं करना है, बस अब ड्रॉर में जाके इस पैडलॉक मोशन सेंसर को लगा दीजिए और आपका वो जो डॉक्यूमेंट्स है जो आपने बॉस के लिए बनाए हैं वो हो गया है 100% सिक्योर। आप बिजनेस पर्सन है और आपकी शॉप है तो उसकी भी सिक्योरिटी हुए नंबर पे हमें कॉल करना है, हम आपका ऑर्डर रिप्लेस करके आपको दे देंगे। तो भाई जब आपको क्वालिटी मिल रही है, आपको वारंटी भी मिल रही है। आपके और हमारे घर की जो कुंडियां होती हैं, जो दरवाजे के साथ लगी होती हैं, वो बिल्कुल इसी शेप में होती हैं और जब आप घर से बाहर जाते हैं तो आप ऐसे ही तो लॉक करते हैं। आपने ये देखिए किस तरीके से ये क्या करता है, ये आपने देखा, ये पहला इशारा है कि घर पे अगर कोई नहीं है और उसके बाद अगर लॉक खोलने की कोशिश की जा रही है तो खुद ये लॉक ऐसे करने वाला है और उसके बाद भी अगर कोई ना माने तो जी हाँ, यही वो 105 से 110 डीबी सायरन साउंड की हम